तवील खुश्क सर्दी ने खैबर पख्तूनख्वा में नज़ला जुकाम, खांसी और सीने के अमराज में मुब्तला मरीजों की तादाद दुगनी कर दी। पेशावर के अस्पताल मरीजों से भर गए हैं। सिदरतुल ज़हरा की रिपोर्ट देखिए। तवील खुश्क सर्दी ने खैबर पख्तूनख्वा में नज़ला जुकाम, खांसी और सीने के अमराज में मुब्तला मरीजों की तादाद दुगनी कर दी। पेशावर में चेस्ट इन्फेक्शन, नज़ला, जुकाम और खांसी के मरीजों की बड़ी तादाद ने अस्पतालों का रुख कर लिया। खांसी, जुकाम, यही मसले सारे, बुखार भी है। बस डॉक्टर भी कह रहे हैं कि बारिश नहीं हो रही है, इसी वजह से ये मसला है। बेटा है वो, उसका सीने का बीमार है और इसलिए हमने अस्पताल में लिया है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक खुश सर्द मौसम में सीने के अमराज, नज़ला, जुकाम और खांसी में इजाफा हो जाता है, जिससे बचने के लिए मास्क का इस्तेमाल ज़रूरी है। मास्क वगैरह पहने, अपने आप को गर्म रखें, थोड़ा नीम गर्म पानी लूकवार्म वाटर इस्तेमाल करें, ड्रिंक करने के लिए भी, पानी पीने के लिए भी, और बॉडी जब नहाना वगैरह हो इससे भी पानी गर्म इस्तेमाल करें, ठीक है। और अगर ट्रीटमेंट, अगर कोई ज़ुकाम होता है या गला ख़राब होता है तो फ़ौरन अपने नियरेस्ट डॉक्टर को बताएं। माहिरीन का कहना है कि बारिश ना होने के बायस नज़ला, जुकाम, खांसी और सीना खराब की शरह बच्चों और बुजुर्गों में बहुत ज़्यादा है। ताहम मास्क और गर्म खुराक का इस्तेमाल मौसमी बीमारियों के तदारुक में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। कैमरामैन मुनीब गुल के साथ सिदरतुल ज़हरा, आज न्यूज़, पेशावर।